फ्रेंड्स, अ वेरी वार्म वेलकम बैक टू द अनदर वीडियो ऑफ डीएस व्लॉग्स। तो गाइस अभी टाइम हो रहा है रात के अबाउट 9 बज चुके हैं और मैं अभी स्टेशन पे आ चुका हूँ क्योंकि आज रिटर्निंग है। सो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, सैकाल नमस्ते अस्सलाम वालेकुम। और अभी स्टेशन का व्यूज़ मैं आपको दिखाता हूँ, बहुत ही कैंट लग रहा है। तो पहले आप व्यूज़ देखो, यहाँ पे सामान हमारे पड़े, बैग फैलाता हुआ हूँ मैं, एक तो बैग भी पीछे दिखाता हूँ। Now guys, we are on a station, platform number 3, waiting for our train. और इधर हमारे पिताजी। ऐसे करो, बोलो लाइक करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए, शेयर करने के लिए। बैक टू काला चेहरा, बैक टू होम गाइस। काला चेहरा रहा है, कहाँ है? काला नहीं है, लाइट है नहीं यहाँ। कोई नहीं, कोई नहीं। लाइक करने के लिए बोलता जी, लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना। बोलो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। बैक टू हो चलते हैं घर। फिर दिल्ली जाने की तैयारी कर रही है। दिल्ली तो अभी वेट होगा, अभी 10 दिन 15 दिन लगेगा, 20 दिन है कि नहीं। हमारे पापा भी ब्लॉगर बन रहे हैं मेरी तरह। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, और अभी सुबह के 9 बज चुके हैं और हमने ब्लॉग बंद किया था रात को 10 बजे, जो आप देखे होगे। इसके बाद हमने कोई वीडियो शूट नहीं की क्योंकि ट्रेन में आए तो सब सो रहे थे। मैंने सोचा कि यार रात में अभी वीडियो बनाना नहीं रहेगा तो सुबह बनाएंगे, चालू करेंगे ब्लॉग को। और अभी 9 बज रहा है और अपन वीडियोस स्टार्ट कर चुके हैं और बाहर बहुत गाड़ी वाली पड़ रही है और मैं यहाँ शीशा उसा बंद कर खैर ना बाकी तैयारी चल रही है। तो सुबह का नाश्ता करेंगे, फिर उसके बाद आगे का ब्लॉग बनाएंगे। लखनऊ आ रहा है नेक्स्ट वजह पापा से मेरा प्लास्टिक नहीं खुल रहा था तो बोलते हैं लो खुल गया है पापा जी से हमारे। वैसे आपको दुख नहीं रहा ना, शायद जो गुरुद्वारा में एक्सप्लोर करने गया था उसकी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और इन तक देखना उस वीडियो को। वो बहुत अच्छी वीडियो, अगर आपने अभी से नहीं देखा है तो यार गाइस जाकर देखो, बहुत मस्त वीडियो। मैंने गुरुद्वारा को बढ़िया से दिखाया, आपको एक्सप्लोर किया। जिसने आज तक नहीं गया तो वो देख सकते हैं, बहुत अच्छी वीडियो है। और हमने यहाँ के लुधियाना के मार्केट को भी घुमा, सब घुमा, वो भी टेम्पू पे, बहुत मज़ा आया। आई होप अभी देखना बहुत मज़ा आएगा वीडियो को। तो नहीं देखा तो वीडियो का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, जरूर देख लेना है। मैंने अभी नाश्ता करता है, पहले पापा जी को चालू हो गया और हम भी कर ही लेते हैं। काकोरी जंक्शन अभी ये ट्रेन यहाँ रुकने वाली नहीं है। ये ट्रेन अब डायरेक्ट रुकेगी लखनऊ में जाकर के अभी अपनी गति को स्लो कर क्या नजारा है। इंजन चारों तरफ इंजन। यहाँ पे सामान लोड हो रहा है यार, यहाँ पे हो रही है सामान की लोडिंग ट्रेनों में खाली। वेलकम बैक टू द लखनऊ गाइस अगेन। अब आ चुके हैं अपने लखनऊ स्टेशन पर, उतर चुके हैं और टाइम हो रही है अभी कितना बज चुका है। टाइम हो रहा है आपको 11 साढ़े 11 बज चुके हैं और टाइम जो है टोटल 1.5 आवर जो है लेट चल रही है हमारी ट्रेन। और यहाँ पे लोग जो है काफ़ी लोग अभी उतर रहे हैं ट्रेन से, क्योंकि जो है काफ़ी लोग यहाँ पे उतरना था तो उतर रहे हैं।
और यहाँ पे ई रिक्शा भी चलती है, तो आपको अगर सामान लेकर जाना है तो काफ़ी ईजी है, अगर आपके पास ज़्यादा सामान होगा तो। और ये स्टेशन काफ़ी सुंदर बना है, बट यहाँ पे भीड़ जो है, कोरोना जो चल गया था, सीजन आ चुका था, उसकी वजह से रस बहुत कम हो चुका है। अदरवाइज यहाँ पे भीड़ बहुत ज़्यादा रहती थी लखनऊ स्टेशन पर। और अभी हमारी ट्रेन खड़ी है तो अभी घूम रहा है, यहाँ पे आ चुका है एक सेकंड, चलो डन। तो यहाँ पे थोड़ी देर मैं घूमूंगा, थोड़ी देर घूमने के बाद फिर अपने बोगी में जाके बैठ जाऊंगा ट्रेन के खुलते ही। और हमारे पिताजी तो दिन भर बैठे ही रहते हैं, ट्रेन में बैठे हुए हैं अभी भी। और क्या मस्त है व्यू, लेकिन कोई फायदा नहीं है क्योंकि कृपया ध्यान दीजिए, मुरादाबाद बरेली के रास्ते। और इधर से ट्रेन आ रही है, सामने से पूछ रहे कि कहाँ जाना है भाई, हमें कहाँ जाना होगा, हम यही रहना है अभी। ट्रेन पकड़ के बनारस मुगलसराय जाना है, और इधर काम चल रही है। स्टेशन पे काम कर रही है पटरी पे, और उधर से ट्रेन आ रही है, लेकिन ट्रेन रुकी हुई है। बाय बाय लखनऊ। कभी आएंगे यहाँ पे, आपका जो मतलब फेमस है ना कटोरी वाला, वो खाना। यहाँ बंदर देखो, बंदर भैया जिंदाबाद। ये हमारी ट्रेन में बैठा हूँ। तो यहाँ स्टेशन देखो, ये देखो कितना सुंदर बनाया हुआ यार। कभी आएंगे घूमेंगे पूरा एकदम। आया का कटोरी वाला जो होता है ना, वो खाना है। जी हाँ जी हाँ। अरे बंदर भैया, बंदर भैया उतर गया। वो बंदर खा रहे हैं। कुछ दो ना, हम भी खिलाएंगे बंदर को। बिस्कुट तो नहीं, तो बिस्कुट निकाल के तो उसमें खिलाएंगे। टॉफी पढ़ाई देखे हो तो टॉफी कैसे गाइस। अभी अपना चॉकलेट पार्टी चल रही है, हम कितने सारे चॉकलेट्स खा चुके हैं यहाँ पे, और अभी और चॉकलेट खा रहा है किटकैट। और चाय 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 चल रही है। अब किटकैट की वाली लास्ट ही है, बस खत्म हो गई, सारे चॉकलेट्स खा गए हम पापा मिलके। और अब किटकैट खाएंगे, कर्मा स्ट्राइक कर गए मेरे पे। मत जाने लाइक। कोई बढ़िया लोकेशन आएगा तब वो दिखाता हूँ। बाकी तो समझता अपना बीत गया। लखनऊ भी से पार, अब हम बहुत रुकेंगे। कहाँ पे क्या रुकेंगे अब कहाँ रुकेंगे? मेरे पापा को नहीं, रायबरेली। हाँ बरेली, रायबरेली रुकेंगे, पता है भाई। रायबरेली रुकेंगे, उसके बाद फिर आपको मैं प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी का संसदीय क्षेत्र था रायबरेली। फिर आपको मैं दिखाऊंगा वाराणसी की गंगा नदी। उसके बाद
गाइस अभी 4 बज चुके हैं और हमारी ट्रेन जो है थोड़े समय में पहुंच जाएगी बनारस जंक्शन। फिर हम वहाँ उतरेंगे और घूमेंगे फिरेंगे, क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, घूमेंगे फिरेंगे। और उसके बाद अभी तो पेट भरा हुआ है, रोटी वोटी खा पी करके एकदम, खाना पीने का तो मन है नहीं, बस बैठना है, साफ नहीं आ रही है। स्टेशन है, घर लग रहा है लेकिन स्टेशन ज़्यादा घर नहीं है। मोड़ नाम का स्टेशन आया है, ये स्टेशन ही घर ही है। यहाँ पे स्टेशन को घर बना दिया लोगों ने, क्या बात है। सब जगह कर रहा है, ये सब स्टेशन है जबकि, और इसको घर बना दिया लोगों ने, क्या बात है, बढ़िया सही है ये। अच्छा ये तो अलग ही लेवल है भाई। ओ भाई साहब, स्टेशन में घर बनाया हुआ है इधर। ट्रेन यहाँ रुकेगी क्या भाई? लगता है यहीं पे रुकेगी ट्रेन अब। आया कम से कम स्टेशन तो आया, मेरे को लगा था यहाँ पे आएगा ही नहीं स्टेशन, आ गया लेकिन। ये देखो गंगा नदी आ चुकी है। ओह माय गॉड, ये सिक्का हम फेंकेंगे नहीं गया, दूसरा तो नहीं गया, दूसरा तो चल गया लग रहा है। वाह भाई जल्दी से, आराम से भाग। चल गया, वो देखो गया सिक्का अंदर। क्या धुंध है भाई साहब, धुंध में तो कुछ नजर ही नहीं आ रहा। वो देखो वहाँ पे नाव भी लगी हुई है सामने में, और घाट बन रहा है, घाट और मस्त, उधर से तो और मस्त है, लेकिन उधर से नजर में नहीं आ रहा है। अब क्या करें, जिधर बैठा है उधर नीचे दिखाएंगे आपको। लेकिन भाई साहब ये देखो नीचे में बंदे जो हैं वो देखो क्या कर रहे हैं नदी में। चला गया, वो देखो छोटा सा कितना डिजाइनिंग वाला नाव लग रहा है ये। और ये गंगा नदी खत्म होते हुए भाई, बहुत सुंदर, बहुत हाँ नीचे काफी बस्तियाँ हैं छोटी छोटी यहाँ पे, और अभी भी ब्रिज खत्म नहीं हुआ है। और ये सब जब बाढ़ आता है तो ये सब सूख जाता है, सब सूख जाता है। तो आप सोच सकते हो ये कितना मतलब हाइट है। ये पुल तो बहुत बड़ा है, अब खत्म होने वाला है। खत्म हो चुका है और आज करते हैं एंड वीडियो। अभी ट्राई करते हैं मुगल फ्लाई एंड गाइस, आप पहुंच चुके हैं यहाँ मुगल फ्लाई स्टेशन तो है, और आप वेट करते पे यहाँ थोड़ी देर से। आप 1 घंटा बाद आवेगा ट्रेन, मतलब
अब मेरा ट्रेन नहीं आएगा, मतलब दून जते थे असली में जाना दून एक्सप्रेस ते होता थे फिर पकड़ के ऐसे कुदरे नू निकल जाएंगे। तो 1 घंटा ते असी इस स्टेशन पे वेट करना पेगा और इतने ही बैठ के टाइम बिताना 1 घंटा ते बस 1 घंटा घूमेंगे फिरेंगे। एक और ट्रेन अदे आई है हावड़ा प्रयागराज, जस्ट नाउ अदे आई है स्टेशन पे और इतने आवाज़ है क्योंकि इतने बगल से इंजन लगे हुए है और वो इंजन चालू है। तो हम एक तो पुलिस ऑफिसर्स में घूम रहे हैं। हमारे पिपा जी टोपा लगा करके खड़े हैं और बस